मित्रों, खांसी सुनने में तो बड़ा सामान्य सा शब्द लगता है, पर यदि हमारे अंदर खांसी आ जाती है और वो अपना विकराल सा रूप ले लेती है तो खांसी हमें बहुत ज़्यादा बीमार बना देती है और हमारा जीवन भी दूभर कर देती है, जिसकी वजह से हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो इसी खांसी की एक औषधि के विषय में हम आपको आज बताने वाले हैं कि खांसी की औषधि किस तरह से तैयार की जाती है और किस तरह से उसको लिया जाता है, जिससे खांसी का 100% इलाज संभव हो सकता है और हम स्वस्थ रह सकते हैं। तो यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है उसको आप क्लिक करना ना भूलें, जिससे हमारी आने वाली इस तरह की जो अच्छी वीडियो आएंगी उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे और आपको सही जानकारी मिलती रहेगी। तो आइए चलते हैं अब वीडियो शुरू करने की तरफ और शुरुआत करते हैं कि किस तरह से दवाई बनाई जाती है। मित्रों, अभी हम पहुंच गए हैं रसोई में और यहाँ देखिए आप किन औषधीय चीज़ों का प्रयोग करके हम बनाएंगे। तो ये एक कटोरी में आप देख रहे हैं, ये थोड़ी सी अदरक है और ये गुड़ है और ये आप देखेंगे कि थोड़ा सा घी है। ये माता जी जो घी आप ले रही हैं ये कैसा घी है? अच्छा वाला, भैंस का। ये भैंस का घी है और लगभग इतना घी है चढ़ा लिया, एक ये बड़ा वाला चम्मच भर के इसको चढ़ा लिया हमने और ये कढ़ाई में हमने गर्म होने के लिए छोड़ दिया। अब ये जो अदरक है इसमें इसकी कुटाई होगी। तो ये अदरक की कुटाई इसमें हो रही है कि अदरक को बारीक कूट लिया जाता है और तब इसके बाद इसको इस बर्तन से निकालकर, और चूँकि इधर घी भी हमारा ये गर्म हो रहा है तो इसी तरह से अब इस गुड़ को भी इस बर्तन में डालकर जिस तरह से अदरक की कुटाई की थी, गुड़ को भी इसी तरह से कुटाई कर ली जाती है। इधर लगातार घी हमारा गर्म हो ही रहा है। ये बिल्कुल देसी अंदाज में हम जो भारतीय संस्कृति के अनुसार चूल्हे पे खाना बनाया जाता था। और ये देखिए ये अदरक इसमें अब घी में हमने ये डाल दी। तो माता जी इसको कितनी देर तक हम डालेंगे इसमें? बस इतना, ये बादामी सा होगा। अच्छा, ये अदरक इसमें तब तक रखनी है जब तक इसका कलर बादामी हो जाएगा। तो ये इसमें हो रही है और इधर ये गुड़ भी हमारा कुटाई हो गई है और इधर ये अदरक हमारी तैयार हो ही रही है। अभी इसका कलर चेंज नहीं हुआ है, धीरे धीरे कलर भी हो रहा है इसका चेंज। तो ये अदरक को, क्योंकि अब ये लगभग सुनहरी और बादामी रंग की हो गई है, तो अब इसमें गुड़ डाल दिया जाता है। हाँ, ये गुड़ इसमें डाल दिया गया। इस आग को बाहर करते हैं। अब इसको, क्योंकि हल्की आग पे हो रहा था, तो अब इस आग को हम बाहर निकाल देते हैं और अब इसमें आग लगानी बंद कर दी। तो अब इसको, गुड़ को और अदरक को उसी घी में जो गर्म है आपस में मिक्स कर दिया जाएगा। ये देखिए ये कितनी अच्छी औषधि हमारी लगभग तैयार हो रही है। अब अभी कितनी देर लगेगी इसमें माता जी तैयार होने में? बस बन। तो ये दवाई हमारी अब बिल्कुल तैयार है। तो ये हमारी औषधि बिल्कुल तैयार हो गई है और इसको चूल्हे से उतार लिया गया है और इसको अब हम कटोरी में डाल लेंगे। और इस औषधि को कब खाया जाएगा माता जी? जब खाना वाना खा के सोएं शाम को। तो इस औषधि को आप रात में खाना खाने के बाद उसके बाद फिर पानी वानी कुछ नहीं पीना, उससे पहले इससे खाने के बाद कुछ नहीं खाना। हाँ, तो इस औषधि को भी कटोरी में कर लिया
और इसको लगभग हमें एक जो खाने में ज़्यादा गर्म ना लगे उस हिसाब से खाना है कि आराम से खा सकें। ऐसा नहीं कि उसको बिल्कुल गरम गरम खाया जाएगा। तो ये औषधि हमने आपको बना के दिखाई है और इसको आप खांसी के लिए ये समझिए कि बिल्कुल रामबाण ये दवाई है। आज तक ये जितने लोगों ने खाई है बिल्कुल खांसी का जड़ से समूल नाश हो गया और अब तक की ये हमारी सबसे अच्छी दवाई है खांसी की। तो मैं तो अपने बच्चों को ऐसे बनाती हूँ। और ये माता जी हमारी मम्मी है और ये हमें हमेशा यही दवाई देती हैं। कहीं बाहर से खांसी की हमें कभी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये खांसी की बेस्ट दवाई है। जिस तरह से आपने देखा, इसको हमने देखा कि औषधि किस तरह से घी, अदरक और गुड़ की सहायता से तैयार की जाती है। अब इस औषधि को खाया किस तरह से जाता है, तो आप इसको रात्रि के भोजन के उपरांत इसको खाएं तथा खाने में जब ये नॉर्मली आपको थोड़ी थोड़ी गर्म लगे आप इसको खा सकते हैं। इस औषधि को खाने के बाद लगभग 2 घंटे तक आपको ना ही तो कुछ खाना है और ना ही कुछ पीना है। तो मित्रों, ये जानकारी ही आप तक पहुंचाने का आज की इस वीडियो का हमारा लक्ष्य था। तो ये जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर लिखें। और ये दवाई हमने लगभग 100-150 लोगों को बताई हुई है और ये 100% इलाज खांसी का करती है। खांसी किसी भी प्रकार का की हो तो उसको ठीक करने में ये बहुत ही गुणकारी औषधि है। तो इसका यदि किसी के घर में खांसी का कोई रोगी है तो एक बार इसका आप उपयोग करके ज़रूर देखें। जय हिंद, जय भारत।